हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको सर्दी खांसी बुखार बार बार हो रहा है या आपके बच्चे को सर्दी खांसी बुखार बार बार होता है तो आप एक होम्योपैथिक मेडिसिन ज़रूर यूज़ करें जिसका नाम है ऑसिमम सैंक्टम मदर टिंचर। इसे आप 15-15 बूंद दिन में 2 बार यूज़ करें, सुबह और शाम, 1/4 कप गुनगुने पानी में। बच्चों को इसे 5-5 बूंद दें और बड़े इसे 10 से 15 बूंद यूज़ करें। ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है क्योंकि ये तुलसी के अर्क से बनती है और इससे आपका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होता है।